गुड आफ्टरनून एवरीवन। और अभी मैं आया हूँ अपने बाइक की फ्रंट वाली टायर चेंज कराने के लिए। तो फिलहाल अभी MRF डला रहा हूँ और शॉप के नाम भी बता दूंगा और प्रोसेस भी बता दूंगा, आगे क्या टायर चेंज कराना है, कौन सा कितने टाइम पे चेंज करवाना है, वो सब भी मैं आपको दिखाता हूँ। टायर शॉप कहाँ पे वो भी दिखाता हूँ और क्या रेट पड़ेगा। तो टायर सब देख लो। तो ये यहाँ पे SMK का एक्सॉर ये सब लगे हुए हैं लाइनअप। मोटुल का इंजन ऑयल भी है, राइडिंग जैकेट भी है, सारा कुछ है। और आजो का शूज़ और यहाँ पे ये शायद कोई कॉन्टिनेंटल टायर है। और यहाँ प्रोप्राइटर है जसदीप सर है। सर आपके यहाँ क्या क्या फैसिलिटीज़ मिल जाएंगी? तो मेरे यहाँ आपको राइडिंग गेयर्स मिल जाएंगे, टायर्स मिल जाएंगे, अलॉय व्हील्स मिल जाएंगे, इंजन ऑयल, चेन स्प्रे, चेन रूफ, ये सब सारी प्रोडक्ट्स मिल जाएंगी। बेसिकली राइडिंग गेयर्स में अगर आप जाएंगे तो हेलमेट्स हो गए, जैकेट्स हो गए, पैड्स हो गए, बूट्स हो गए, ग्लव्स हो गए, राइडिंग गेयर से रिलेटेड सारा सामान मिल जाएगा। डायनॉक्स के हो गए, सोलेस, स्काला, 3-4 ब्रांड्स के आपको अच्छे वैराइटीज। अभी मैंने ज़्यादा कलेक्शन देखा एक्सॉर का हेलमेट है, एक्सॉर के हैं, MT के हैं, SMK के हैं, THH है और आजो के बूट्स भी हैं, और राइडिंग एजो के भी बूट्स हैं एंड सोलेस के भी बूट्स हैं। और एजो आपके रीजनेबल रेट में स्टार्टिंग प्राइस में बहुत अच्छे बूट्स आ जाएंगे। तो आजो का स्टार्टिंग 3800 से स्टार्ट हो जाता है। बहुत रीजनेबली प्राइस मिलते हैं, बहुत अच्छे मिलते हैं यहाँ पर। तो सर से यहाँ वेट कर सकते हो। लोकेशन, प्रॉपर लोकेशन आप बता सकते हो? प्रॉपर लोकेशन आप लैंडमार्क देखेंगे तो रिलायंस फ्रेश बहू बाजार के जस्ट बगल पे है। तो आपके लिए बिगेस्ट लैंडमार्क यही है कि रिलायंस फ्रेश बहू बाजार। तो जो भी है रांची के अगल बगल के, तो यहाँ पे आके चेकआउट कर सकते हैं, ज़रूर आ सकते हैं। बहुत अच्छी वैरायटी। ठीक है, तो मैं आपको आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ टायर चेंजेस का। चलिए, थैंक यू सर। का सेक्शन में दिखाता हूँ। ऑलमोस्ट लगभग ख़त्म हो गया था। यहाँ बीच का ट्रेड यहाँ वापस आ जाता है। देखो ये ख़त्म हो चुका था। तो टायर चेंज कराना बहुत ज़रूरी था। तो अभी जो है भैया यहाँ पे टायर खोल रहे हैं और इसके बदले अभी दूसरा टायर लगेगा। थोड़ा ब्लैक आ रहा है तो उसके लिए क्षमा चाहता हूँ। फिर ये टायर खुल जाए उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं कौन सा टायर लगा रहा हूँ। नाइलो ग्रिप अभी लगा रहा हूँ। फ्रंट के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखता, पर बैक के लिए सोचा पिरीली लगाऊंगा। ठीक ही है, पहले JK का लगा हुआ था, वो रहा मेरे पुराना टायर। और नेक्स्ट टाइम पिरीली लगवा लूँगा, ये वाला 140 सेक्शन का वो रहा, सॉरी ये वाला, ये रियर टायर के लिए। ढीला है, थोड़ा सा ढीला है। तो मीडियम बोलोगे तो वैसे थोड़ा सा पहले ढीला लग रहा है।